कहा जाता है किसी भी काम की शुरुआत में अगर छींक आ जाए तो वो अशुभ होता है, लेकिन सोच कर देखिए जिनकी सुबह की शुरुआत ही छींकों से होती है उनका पूरा दिन कैसा बीतता होगा। और फिर सारे दिन नाक बहना, नाक का बंद होना, आंखों में खुजली होते रहना, माथे में भारीपन, और अगर दिक्कत पुरानी हो तो बाल भी सफेद होना प्रारंभ हो जाते हैं। जी हाँ, मैं नज़ले की ही बात कर रहा हूँ। और अगर सच में इस नज़ले की समस्या से आप छुटकारा पाना चाहते हैं तो सुबह की शुरुआत एलर्जी हर चाय के साथ कीजिए। 2 इलायची, आधा चम्मच के करीब साबुत धनिया, आधा चम्मच के करीब अजवाइन, 4 से 5 काली मिर्च के नग और एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का। 1 गिलास पानी में डालकर इनको इतना उबाले कि पानी की मात्रा आधी रह जाए। फिर इसमें थोड़ा सा गुड़ मिलाकर चाय की तरह गरम गरम इसे पी जाइए। मेरे कहने पर अगले 30 दिन ये